और सूबे में विपक्ष का हाल किसी से छिपा नहीं है। एक के बाद एक हार के थपेड़ों से विपक्ष बेसुध सा हो चुका है। ऐसे में अगर सरकार को घेरने का कोई मुद्दा विपक्ष को मिल जाए तो रेगिस्तान में पानी की तरह है। यही हुआ जब झांसी एनकाउंटर मामले ने अखिलेश यादव को सरकार पर निशाना साधने का मौका दिया। बिना देरी के अखिलेश यादव ने झांसी पहुंचकर एक तीर से कई शिकार करने की कोशिश की। ऐसे में सरकार के सामने चुनौती खड़ी हो गई कि आखिर झांसी के झमेले से कैसे बाहर आए। चर्चा करेंगे इस पर, उससे पहले ये रिपोर्ट देखिए। झांसी का कांड सरकार के लिए सवाल बनकर आया तो पुलिस पर भी प्रश्न चिन्ह बनकर आया। वहीं यह मामला समाजवादी पार्टी के लिए फड़फड़ाते दिए में तेल की उन बूंदों की तरह था जो दिए के लिए संजीवनी की तरह होता है। पुष्पेन मुठभेड़ कांड को लेकर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने एक तीर से कई निशाने साधने की कोशिश की है। अखिलेश यादव योगी सरकार को फर्जी मुठभेड़ को लेकर पहले से ही घेरते आ रहे हैं। ये मसला उनके लिए नए बोनस की तरह है। अखिलेश यादव अक्सर ठोको नीति कहकर सरकार पर निशाना साधते रहते हैं। अखिलेश यादव ने झांसी कांड के सहारे योगी सरकार को धारदार तरीके से घेरने की कोशिश की है। गंभीर बात है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते, और जितने लोग इसमें शामिल होंगे बाद में अंतोगत्वा सबको जेल जाना पड़ेगा। प्रेस कहती है इतने बजे मृत्यु हुई, पुलिस कहती है इतने बजे मृत्यु हुई, परिवार के सदस्य कहते हैं कि हमें फोन पे बात हुई। आखिरकार उस समय क्या था और क्या कारण था कि मृत्यु होने के बाद, अगर हम पुलिस की कहानी मान लें तो रात में हो गया एनकाउंटर और उसको रात भर घुमाए, दिन भर घुमाए, शाम को आपने पोस्टमार्टम कराया। ऐसी क्या साजिश रच रहे थे आप, या ऐसा क्या षड्यंत्र रच रहे थे, या क्या सरकार आपसे चाहती थी जो छुपा रहे? पूरा दिन आपने उसको घुमाया। दुनिया में क्या होता होगा बताओ? किसी के साथ हुआ हो ऐसा, किसी बेटे के साथ? इसके साथ ही अखिलेश यादव ने पुष्पेंद्र यादव के एनकाउंटर के सहारे अपने कोर वोटरों को सहेजने का दावा चल दिया। ये देखा गया कि 2017 विधानसभा और 2019 लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने सपा के यादव वोट बैंक में सेंधमारी की। अखिलेश यादव ने झांसी कांड के सहारे यादव वोटों को एकजुट करने की कोशिश की। अखिलेश यादव का तीसरा निशाना इस बात पर था कि मिशन 2022 को ध्यान में रखते हुए खुद को यूपी में प्रमुख विरोधी दल साबित किया जा सके। ऐसे में अखिलेश यादव ने झांसी एनकाउंटर मामले के सहारे गर्म लोहे पर चोट कर दी और मुद्दे को गरमाने में सफल होते नजर आए। हाल ये था कि अखिलेश यादव के दौरे को देखते हुए सरकार को सफाई की मुद्रा में आना पड़ गया। इस मसले पर आक्रामक होकर अखिलेश ने पुलिस से परेशान वर्ग की सहानुभूति भी बटोरने का काम किया। सबसे बड़ा दाव अखिलेश यादव ने अपने मूल वोट बैंक को साधने का किया। कुल मिलाकर सरकार न चाहते हुए भी झांसी के झमेले में फंसी नजर आ रही है और समाजवादी पार्टी के लिए ये संजीवनी से कम नहीं है। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि आखिर सरकार कैसे झांसी कांड का डैमेज कंट्रोल करेगी और सपा को माइलेज लेने से रोकेगी कैसे? बड़ा सवाल, झांसी के झंझट से कैसे पार पाएगी योगी सरकार? ब्यूरो रिपोर्ट, के न्यूज।